अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मेरे कहना सब ठीक ठाक हो उस बात हो मंदी ते अज फिर आए कड़ियां आई कल भी आए ते तुहानू पता कम्म कराना है ट्रैक्टर दा ते यह दुकान भाई होरां दी ते मनु आखया ने दुकान खोल चाबियां मंगदे कि ने आखदे तू दुकान खोल ते असी समान लैके नाल आह्ली दुकान खोली अस भी खोली शटर खोलिया ते अंदर चाबियां चुबियां पेइयां ने सारे औजार पे रूटावेटर पे ने दो पे ते ओह्दे ट्रैक्टर ट्राली खलोती है त्रै समान पे है दुकान दे विच ते इक ट्राली वेखो इंशाअल्लाह सारा जो कम्म होगा नाल नाल तो दिखाते रवांगे। तुसीं बस यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो शेयर कर सन ते बाबा जी ओह् जेह्ड़ा नाल दुकान है इक मिनट जेह्ड़े बंदे दी फोटो लगी है एह्दी मैं शायद टिकटॉक च आईडी भी है पर कोई पता नहीं छड्डो परा ते सी व्यू ते हून थोड़ी देर कम्म शम्म करा लिया फिर मिलने थोड़ी देर तक। कड़ियां ले आए हैं वो सामने वन स्टॉप नजर आया वन स्टॉप यूबीएल दे नाल तबारक माल अगे नाल ही इत्थे बैठे हैं हून हाले समान लैके आवन लगे ने फिर तुहानू मिलाने कम्म शम्म जिस टाइम होंदा है दिखाने तुहानू आपूं भी नाले वेखने छोटी ग्राइंडर भी पड़ी चेक करो रिजल्ट एनु आदा ना समथिंग पूरा थल्लू दसदी भी अंदरू मास तक मोबाइल है जेडे तैयार कीते ने जेडे नुकसान देने नहीं ए नवे मोबाइल ने लॉन्च कीते सन बस एक मॉडल नु डाल है
ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਬਣਾਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਆਮ ਇਸਲਾਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ। ₹2 ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਘਰ ਉਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਹੋਣਾ ਜੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ₹2 ਆਧਾਰ ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਇੱਧਰ ਬੈਂਕ 'ਚ ਮਾਰੀਏ ਮਤਲਬ UPI ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਮਾਰਦੇ ₹2 ਆਧਾਰ ਤੇ ਲੱਗਾ ਇਹਦਾ ਚ ਮਰਜ਼ੀ ₹2 ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਚ ₹1 ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ₹2 ਲੱਗਦੇ ਦੋ ਦੀ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੁੱਠਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ हाँ जी जानना ही मिला लेकर ब्लॉग से दुआ हमारी आदमी लाल तो बस के